सो वेरी गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ट्रेवल एडिट तितास। तितास चैटर्जी दिस साइड। और धूप भाई आज बहुत कड़ाके की है और लेट भी हो गया है निकलते निकलते। कॉलेज में फीस जमा करना है, बैंक का भी कब बैंक खुला रहेगा, लंच टाइम से पहले बैंक में काम कंप्लीट कर लेना है, तभी जल्दी वापस आ सकेंगे। सो जो भी हो, चलिए यहाँ से निकलते हैं फिर और मिलते हैं रोड पे। अगर कुछ कंटेंट दिखाने लायक हुआ तो रोड पे ज़रूर दिखाएंगे, और नहीं तो डायरेक्ट कॉलेज में फीस जमा करने के बाद फिर आप लोग से मिलते हैं। गाड़ी का भी थोड़ा सा काम है, वो जो रैप का उखाड़ दिया था, वो रैप का जो टचअप है, थोड़ा सा फिनिशिंग कराना है, टचअप करना है थोड़ा सा। सो चलिए मिलते हैं आप लोग से। बहुत भागा दौड़ी हुआ, बीच में ब्लॉक करने का भी टाइम नहीं मिला, इतना हड़बड़ी में सब कुछ हुआ क्योंकि बैंक का फिर लंच टाइम आ जाता है। सो इसीलिए अभी आए हम लोग यहाँ पे टायर के दुकान पे, सोसाइटी टायर्स मुर्दासोल में। और यहाँ आके अभी हम लोग, मेरा दोस्त है गौतम, उसका बाइक का रेयर टायर चेंज कराना है NS का। सो चलिए देखते हैं अच्छा ऑप्शन में क्या आएगा, कौन सा टायर ज़्यादा ड्यूरेबल होगा। सो चलिए। जिसमें हम लोग टायर अभी चेंज कराने वाले हैं। यहाँ पे कंपनी का जो स्टॉक टायर है वही वाला दिया हुआ है। आगे का टायर का कंडीशन ऑलमोस्ट ओके है, मतलब एकदम अच्छा नहीं बोल सकते, लेकिन ओके चल जाएगा अभी भी। लेकिन भाई पीछे वाला टायर एकदम ख़त्म है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, पूरा गंजा हो गया है टायर। ये भाई कुछ बर्नआउट का नतीजा है। अभी टायर दुकान के अंदर आ चुके हैं और अभी यहाँ पे टायर का बोल रहा है कि कौन कौन सा टायर अभी मिलेगा। 140 सेक्शन में टायर लगाना है मिशलिन का। सो चलिए देखते हैं, भैया दिखाएंगे अभी कौन कौन सा टायर है। सो चलिए देखते हैं प्राइस क्या पड़ेगा सब। तो गाइस ये वाला टायर हम लोग मिशलिन पायलट स्ट्रीट 2 140 सेक्शन का टायर NS 200 के लिए हम लोग ये डिसाइड कर चुके हैं, उसका बाइक के लिए। और भैया बताएंगे भैया इस टायर में गारंटी वारंटी का क्या बात है? 5 इयर्स अनकंडीशनल वारंटी गारंटी है, कट्टे फटे वीडियो रिटर्न। अच्छा, जितना आप यूज़ किए उतना पैसा लगेगा आपको नया टायर में। अच्छा ठीक है। इसका प्राइस कितना आ रहा है भैया? 3600 इसका प्राइस आ रहा है। ठीक है चलिए तब इसको बाइक में लगाते हैं, फिर देखते हैं। काम आ गया है RTO में, जिस वजह से मुझे RTO अभी अर्जेंट निकलना पड़ रहा है। RTO में जाके फिर नंबर का प्रोसेस करना है, इसीलिए शायद से ये बाइक का पूरा कवरेज हम लोग नहीं कर सकेंगे कि कैसे ये बोल रहा है अभी बर्नआउट करके फिर टायर चेंज करेगा। जो भी हो क्लिप्स अगर मिले तो क्लिप्स में अरेंज कर लूँगा, वो अरेंज करके अगर मिल सके मैं ज़रूर आप लोग को दिखाऊँगा वो। जितना काम था सब काम हो गया, कंप्लीट हो गया भाई। बैंक का काम, RTO का काम, कॉलेज का काम, दोस्त आया था उसका बाइक का टायर चेंज करने के लिए गया था, तो सब कुछ काम अच्छे से सॉर्ट हो गया यार। और दोस्त का बाइक का टायर चेंजिंग का ज़्यादा फुटेजेस मेरे पास है नहीं, क्योंकि मेरे पास एक अर्जेंट कॉल आ गया था RTO से, जिस वजह से मुझे RTO जाना पड़ा। और RTO में भी बहुत रश था भाई, इसीलिए वहाँ पर भी ब्लॉग पॉसिबल नहीं हुआ यार। सो वीडियो अगर अच्छा लगा भाई ज़रूर से लाइक करना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना भाई कि वीडियो कैसा लगा, और शेयर करना भाई दोस्त लोगों के बीच में, और चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करना यार, ताकि और अच्छा कंटेंट मैं ला सकूं। और कमेंट्स में ये भी बताना यार ज़रूर से कि कंटेंट कैसा लग रहा है, और मतलब कैसा टाइप का कंटेंट आप लोगों को ज़्यादा पसंद आएगा। कोशिश करूँगा वही बनाने के लिए। तब तक के लिए गाइस, थैंक यू फॉर मेकिंग मी अ पार्ट ऑफ योर डे। सी यू सून इन द नेक्स्ट ब्लॉग। बाय बाय। ऐसी जीत बचाए जिंदगी है।